ट्रीटमेंट चैनल देख रहे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अज असी तुहाडे लई लैके आए हैं एक अजिहा नुस्खा जिस नाल तुहाडी पुरानी तो पुरानी खंघ भी कुछ ही दिनों विच ठीक हो जाएगी। कई लोग हल्की हल्की खंघ की बीमारी तो परेशान रहते ने ते कई दवाइयां पीण के बावजूद भी उन्होंने आराम नहीं मिलता, तो वह साडा यह घरेलू नुस्खा अपना के जरूर देखण। इस नुस्खे लई तुहानू ज़्यादा खर्चा भी नहीं करना पवेगा। तुसीं 20 रुपए के मुनक्के लै आओ। खंघ होण ते 3 तो 4 मुनक्के तवे ते भुन लो ते बिल्कुल ना मात्र काली मिर्च के पाउडर के नाल उसका सेवन करो। कुछ ही दिनों विच तुहाडी पुरानी तो पुरानी खंघ ठीक हो जाएगी। साडे इस नुस्खे नाल जिन्हां लोकां नूं फायदा मिले वो कमेंट करके जरूर दस्सण अते अजिहे होर नुस्खिਆਂ ਦੇ ਲਈ तुसीं साडा चैनल होम ट्रीटमेंट सबसक्राइब करो, लाइक करो ते शेयर करो।